फिर भी ये प्रॉब्लम हो रहा है। देख सकते हैं आप ये अंदर की तरफ स्कैपुला में राइट साइड में कर्वेचर है पेशेंट का। स्कैपुला भी विंगिंग है, ऊपर की तरफ उठा हुआ है। और ये जो है नीचे से लंबर से भी थोड़ा कर्वेचर है। और हाथ में भी ये पेशेंट को उठने बैठने में प्रॉब्लम होता है। जैसा कि आप देख रहे हैं स्कैपुला विंगिंग है। कर्वेचर है। पेशेंट बता रहा है कि इसको सोते टाइम पे सोने में टेढ़ा सोना पड़ता है और उठते बैठते टाइम पे उसको लगता है कि एक ऊपर एक नीचे है। तो आज हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे।